35वें निःशुल्क शरद शिविर का आयोजन श्री अखंड आयुर्वेद भवन अयोध्या नगर भोपाल के तत्वाधान में अयोध्या नगर दशहरा ग्राउंड में आयोजित हुआ। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हजारों की संख्या में लोगों ने इस निःशुल्क शिविर का लाभ लिया। सेवन अभी नहीं करेंगे। दवाई खाने का समय है वो 4:15 से लेकर 4:20 तक है।